वालेकुम। आप सब लोगों को रजनी के किचन में एक बार फिर खुशामदीद। वैसे तो हमारा प्लान था कोई बहुत अच्छा सा रेसिपी लेकर आए, लेकिन अभी हम लोगों ने प्लान किया कि सैटरडे है, कुछ मीठा बना लिया जाए। तो मैंने कहा क्यों ना इसकी वीडियो में आप लोगों को बताऊं, शेयर करूं। ये मीठा बहुत मज़ेदार, ये मीठा जो है इसका नाम है बर्फ़ी। बर्फ़ी का मीठा बहुत ज़बरदस्त मिठाई बनती है और इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो घर में आपको हर वक्त अवेलेबल होते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। 2 से 3 इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि मैं आप लोगों को झटपट बताती हूँ। तकरीबन 10 से 15 मिनट में ये हमारा मीठा तैयार हो जाता है। आप लोग देख सकते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। जी व्यूअर्स, ये तकरीबन 2 कप मिल्क है, पाउडर्ड मिल्क नीडो ले लिया है मैंने। 1 कप शुगर है, चीनी जो कि मैंने पीस ली है, और 1 कप टेट्रा पैक रेगुलर लिक्विड मिल्क है। इलायची पाउडर है, इलायची पाउडर के साथ मैंने थोड़े से बादाम भी पीस लिए, और ऊपर से गार्निशिंग के लिए मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स रख लिए हैं। अच्छा, अब आप ये देख सकते हैं, ये मैंने ग्रीस करके ऑयल इसमें मैं अपनी डिश आउट करूंगी जब बर्फी का बैटर निकालूंगी। और मैंने कढ़ाई तैयार रखा हुआ है, पैन, उसमें मैंने 3 टेबल स्पून घी निकाल के रख दिया है। चले अब हम लोग अपने स्टोव की तरफ चलते हैं। जी व्यूअर्स, वेलकम बैक। मैंने आप लोगों को इंग्रेडिएंट्स अपनी बर्फ़ी के बता दिए थे। मैंने 3 टेबल स्पून घी एक पैन में डाल के रखा हुआ है। चूल्हा ऑन है, तकरीबन घी अच्छे से मेल्ट हो गया। अब मैं इस स्टेज पे इसका फ्लेम ऑफ कर रही हूँ, बंद कर रही हूँ। आप देख सकते हैं मैंने ऑफ कर दिया। अब मैं आहिस्ता आहिस्ता हाथ से इसमें जो रेगुलर मिल्क है 1 कप वो डालूंगी। घी में मैंने आपके सामने 3 टेबल स्पून घी में मैंने ये मिल्क डाल दिया, और अब मैं इसके साथ हाथ रोक रोक कर जो मैंने 2 कप पाउडर मिल्क लिया था वो हम डालते जाएंगे और एक एक हाथ से चलाते जाएंगे। इस स्टेज पे मैंने थोड़ी देर के लिए फ्लेम बंद कर दिया है, ताकि पाउडर मिल्क आपको पता है वो लगना शुरू हो जाता है, जलना शुरू हो जाता है। हम इसको आहिस्ता आहिस्ता हाथ से चलाते रहेंगे, हाथ रोक रोक के मैं डाल रही हूँ, आराम आराम से, बगैर जल्दी करें। स्टेज यही इम्पॉर्टेंट होता है कि यहाँ पे हमें कंटिन्यूस चलाते रहना है। अभी जो इसकी हीट मिल रही है, इसको जो हम स्पून मुस्तकिल चला रहे हैं, इससे इसके जो लम्स हैं ख़त्म करेंगे हम। और मैंने सारा डाल दिया, अब मैं इसको मुस्तकिल चलाती रहूँगी आराम आराम से, जब तक के आप देख सकते हैं मैं इसको स्पून से प्रेस भी करती जा रही हूँ, ताकि किसी भी किस्म का इसमें लम्स ना बने। चलाती रहूँगी मैं। बेशक आप थोड़ा हाथ स्पीड तेज़ भी कर सकते हैं, थोड़ी सी मेहनत है इसमें, लेकिन बहुत मज़ेदार आप लोगों को मीठा मिलेगा। बर्फ़ी जो कि घर में सब लोग पसंद करते हैं। अभी मेरे पास इसके वो नहीं है शेप्स बनाने के, हार्ट शेप कर सकते हैं, मैं नॉर्मल रेक्टेंगल और स्क्वायर शेप बना लूँगी। बहुत मज़े की शेप्स बन सकती हैं। जो पान पेड़ा हम मिठाई खाते हैं उसकी शेप भी बना सकते हैं। बहुत अच्छी शेप्स की अवेलेबल होती हैं। देखें आप, ये आहिस्ता आहिस्ता स्मूथ होना शुरू हो गया, बहुत अच्छी खुशबू आना शुरू हो गई है जब दूध बुन रहा है। इस स्टेज में मैं अभी इलायची नहीं डालूंगी, मैं नहीं चाह रही कि मैंने पाउडर मिल्क डाला है मैं उसका कहीं भी लम्स रहने दूँ। बिल्कुल मैं इसको स्मूथ करूंगी। अभी मैंने आप लोगों ने देखा होगा फ्लेम हमने बंद किया हुआ है, सेफ साइड। ये शुगर जो मैंने 1 कप पीस के रखा था सारी डाल दूँगी। ये ऐसा मीठा है कि आप लोग इसको बना के जार में करके 1 महीने के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं। ये ख़राब नहीं होता, कोई प्रिजर्वेटिव नहीं है, होममेड है, बहुत ज़बरदस्त बनता है। बहुत तरह तरह के आप इसमें कोई मज़ेदार सा फूड कलर जो आपको पसंद है, ग्रीन है, रेड है, ऑरेंज डाल के कोई भी कलर दे के आप इस बर्फ़ी में मिठाई बना सकते हैं। अभी मैं इसको अच्छे से मिक्स होने दूँगी और फिर मैं इसका फ्लेम अप इस स्टेज पे। जी व्यूअर्स, आप देख सकते हैं मैंने इसका फ्लेम ऑन कर दिया है, बिल्कुल मीडियम से लो, बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं, कंटिन्यूस मैं इसका स्पून चला रही हूँ ताकि इसमें बिल्कुल किसी किस्म में स्मूथ हो जाए। अच्छा, इस स्टेज पे मैं आप लोग देख सकते हैं, मैं आप लोगों को झटपट इसकी दोबारा से इंग्रेडिएंट बता देती हूँ। 3 टेबल स्पून मैंने इसमें घी डाला था, उस वक्त हल्का सा घी गर्म हुआ था, मैंने अपना फ्लेम ऑफ करके इसमें तकरीबन 2 कप पाउडर 1 कप मैंने रेगुलर मिल्क डाल के फ़ौरन से मैंने इसमें 2 कप पाउडर मिल्क डाला था। हाथ रोक रोक के वो अच्छे से मिक्स हो गया था। फिर मैंने 1 कप शुगर, जो कि घर में चीनी जो होती है वो मैंने पीस ली थी, उसके बाद डालने के बाद मैंने 5 मिनट फ्लेम बंद पे ही इसको मिक्स करती रही थी। जब अच्छे सब चीज़ें मेरी बैटर मिक्स हो गया था तो मैंने फ्लेम ऑन कर दिया था। अब मैं इसको मुस्तकिल चलाती रहूँगी इस स्टेज पे। अब आप स्टेज पे अभी नहीं डालें इलायची, क्योंकि अभी हमें
जब ये हल्का हल्का पैन छोड़ने लगेगा उस वक्त मैं ये छोटी इलायची जो मैंने पीस के रखी हुई आप लोगों को दिखाया है। बहुत सिंपल इंग्रेडिएंट्स है। ये इतना अच्छा मीठा होता है कि आप लोग जैसे दावतें करते हैं ईद पे, शादियों की दावतें, और आपका दिल चाह रहा होता है कि आप 3 से 4 किस्म के डिजर्ट्स रखें, लाइक सिवैयाँ हैं, शीरकुरमा है, खीर है, और भी ट्राइफल है, तरह तरह के डिजर्ट्स होते हैं जो कि मतलब घरेलू किस्म के डिजर्ट्स हैं, लोग खाते हैं अमूमन घर के बड़े वगैरह। तो ये एक बर्फ़ी जो है ये बहुत अच्छा मीठा बन जाता है, और ये आप 2 या 3 दिन पहले बना के अपने फ्रिज में रख दें और आप उस वक्त लोगों को सर्व करें, बिल्कुल लोग समझेंगे कि बाजार की बर्फ़ी। और जब आप बताएंगे कि घर की बर्फ़ी है, घर बनी हुई बहुत सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ। मेरे पास खोया भी था, मैं इंशाल्लाह ताला आप लोगों को खोए के साथ भी बनाना सिखाऊंगी। अभी तो ये पाउडर्ड मिल्क अवेलेबल आराम से होता है घर में, अमूमन बच्चों के घर में होता है, आप मीठे बना रहे होते हैं। बहुत सिंपल, बहुत ज़्यादा मुश्किल इसमें कोई इंग्रेडिएंट्स नहीं है। बस इसमें ये वाला जो स्टेज है जो मैं बार बार आप लोगों को बता रही हूँ, इसमें आप लोगों को अच्छे से चलाते रहना है। अच्छा, कुछ लोग जो हैं जैसे ही पैन छोड़ने लगता है ये उस स्टेज पे लाके उतार लेते हैं, डिश आउट कर लेते हैं और उसको कोई भी शेप दे लेते हैं। लेकिन मैं चाहूँगी कि मैं इसको लाइट ब्राउन होने दूँ, लाइक वो बहुत अच्छा सा एक कलर आ जाएगा प्रॉपर मिठाई का ना। वाइट जो अमूमन लोग पसंद नहीं करते। बस मैं अच्छे से इसको मिक्स मुस्तकिल आप देख सकते हैं हम कंटिन्यूस इसमें स्पून चला रहे हैं। हालांकि मैंने अभी इसमें कोई इलायची पाउडर नहीं डाला है, लेकिन पाउडर्ड मिल्क, रेगुलर मिल्क और घी के साथ बड़ी ज़बरदस्त मीठी मज़ेदार सी खुशबू आ रही है। दिल चाह रहा है कि इस वक्त हम खा लें इसको। आप लोग अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। आप लोगों की मोहब्बत मिलती है, बहुत अच्छा लगता है, हिम्मत बनती है। दिल चाहता है कि मैं एक दिन छोड़ के कोई रेसिपी नहीं दूँ, रोज़ ही रेसिपी दे दूँ। और आज सैटरडे था तो फिर हम लोगों ने प्लान कर लिया एकदम से इस डेजर्ट को बनाने का। मैंने कहा मैं आप लोगों से ज़रूर शेयर करूँगी, हम घर में बना रहे हैं इसको। देख सकते हैं आप लोग ये बस ये आहिस्ता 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 करके ये छोड़ने लगेगा पैन को, तो उस स्टेज पे मैं लाके छोटी इलायची डालूंगी। जी व्यूअर्स, आप देख सकते हैं इसका आहिस्ता आहिस्ता कलर चेंज होना शुरू हो गया जो बर्फ़ी हम लोग बना रहे हैं। इस स्टेज पे जब ये थोड़ा थोड़ा सा, अभी बहुत ज़्यादा नहीं सिमटा है, मैं मुस्तकिल इसमें स्पून चला रही हूँ, लेकिन जब मैं इसको यूँ करके टर्न करती हूँ तो आप देखिए ये पैन छोड़ने लगा है। कुछ लोग इस स्टेज पे भी डिश आउट कर लेते हैं जिनको मतलब थोड़ा और कलर नहीं चाहिए होता, लेकिन मैं चाहूँगी थोड़ा सा और कलर। लेकिन अब मैं इस स्टेज पे आप लोगों के सामने 1 टीस्पून इलायची पाउडर डालूंगी। इसमें थोड़े से बादाम मेरे पास पिसे हुए मिक्स होके रखे हुए थे। अब तो बड़ी शानदार खुशबू आ रही है, ज़बरदस्त। दिल चाह रहा है कि बस अभी खा लें इसको फ़ौरन से, बहुत ज़बरदस्त। देख सकते हैं आप, बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि किसी मिठाई की शॉप पे हम लोग झटपट अपनी कोई मिठाई रेडी कर रहे हैं। आप लोगों की मर्जी है, आप लोग इस स्टेज पे कोई अच्छे बहुत सारे नट्स भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं मशवरा आप लोगों को यही दूंगी कि आप लोग देखिए बहुत अच्छे से पैन छोड़ने लगा, ये सिमटने लगा है, ये आप देख सकते हैं, बहुत ज़बरदस्त। मुझे हो रहा था कि मैं बेस्ट रहे मेरी ये मिठाई आप लोगों को मैं दिखाऊं और आप लोगों को बहुत अच्छा फीडबैक मिले मुझे। बहुत अच्छा मीठा है ये, बड़ी सौंधी सौंधी खुशबू आ रही है। आप लोग भी बनाइएगा और मुझे बताइएगा। देखें बड़े ज़बरदस्त तरीके से इसने, ये आप लोग देख सकते हैं सिमटना शुरू हो गया। आप लोग चाहें तो इस स्टेज पे इसको डिश आउट कर सकते हैं, लेकिन मैंने आप लोगों को बताया तो मैं थोड़ा सा लाइट ब्राउन इसको और होने दूंगी। बस आप देख सकते हैं 2 मिनट और हम इसको हल्के से चलाते रहेंगे और फिर हम इसको ग्रीस हुआ हुआ जो पैन है उसमें डिश आउट करके फिर आपको दिखाते हैं। जी व्यूअर्स, वेलकम बैक। मैंने अच्छे से जब मेरा पैन छोड़ने लगा था तो मैंने इसको बटर पेपर लगा के भी आप इसको डिश आउट कर सकते हैं, लेकिन मैंने बटर पेपर अभी नहीं था तो मैंने हल्का सा ऑयल लगा के इस तरह से कर दिए। अभी मेरे पास कोई शेप्स नहीं थी तो मैंने इसको इस तरह कट कर लिया स्क्वायर शेप में। आपके पास वो हार्ट शेप वाले सांचे हो तो आप उसमें शेप में बना सकते हैं, बहुत अच्छा लगेगा। ये मैंने थोड़ा जल्दी कट कर लिया क्योंकि मुझे आप लोगों को तैयार करके दिखाना था, लेकिन जब आप लोग उसको डिश आउट कर लें तो कम से कम 10 to 15 मिनट्स आप इसको ठंडा करने के लिए रख दें। अच्छे से बिल्कुल प्रॉपर ठंडा हो जाए तो या तो फ्रिज में रख दें, वरना पहले थोड़ी देर इसको ठंडा होने दें, फिर इसकी कोई भी शेप आप काट लें। लेकिन अभी मैंने इसकी एक शेप काट के निकाल के रख ली है। आप देख सकते हैं मैंने कुछ जो भी मेरे पास एलमंड थे, कैशूज थे, ये मैंने लगा के इनको कर दिया। इसका बहुत अच्छा टेस्ट है, अभी मैंने ट्राई किया था, मैं फिर करती हूँ। बिल्कुल बाजार जैसी बर्फी लग रही है, मैं आप लोगों को टेस्ट करके बताती हूँ। बिल्कुल बाजार वाला टेस्ट आ रहा है। ऐसा लग रहा है कि जैसे हम रबड़ी या खोया खा रहे हैं, क्योंकि पाउडर्ड मिल्क
उसके साथ रेगुलर मिल्क के और इलायची पाउडर का टेस्ट बहुत ज़बरदस्त आ रहा है। आप लोगों को बस मैं यही टिप दूंगी कि आप लोग उसको पहले प्रॉपर ठंडा होने दीजिएगा, फिर कोई शेक दीजिएगा, बहुत अच्छे से कटेगा, बिल्कुल बाजार जैसा मज़ा आ रहा है, पान पेड़ा जैसा। ट्राई कीजिएगा, ट्राई करके, बहुत सिंपल इंग्रेडिएंट है, मुझे ज़रूर फीडबैक दीजिएगा। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को मेरी सारी वीडियोस अच्छी लग रही होंगी, आप लोगों का फीडबैक मिलता रहेगा तो खुशी होगी। लाइक करें, सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में मज़ेदार सी एक और रेसिपी लेके फिर हाजिर होंगे। अल्लाह।